Hello kids, how are you all? I hope you are doing well. Today we discuss chapter 9, rocks and minerals. Here is some warm-up questions. Trick the correct option. You can do it by yourself. Now we have, let's know about hard rocks, soft rocks, minerals, gemstones. So these are the topics we will discuss about these things. Here is, we can find rocks almost everywhere. Hills, mountains, and valleys are made up of rocks. There are rocks under the soil. Rocks are found at the bottom of the rivers and seas. So students, rocks जो है हमें हर जगह मिलती हैं, जैसे hills, mountains and valleys. कुछ हमारी जो rocks हैं वो आपकी soil के अंदर होती हैं और कुछ आपके rivers और seas की bottom में भी मिलती हैं. Here is hard rocks. Granite. Granite is a very hard rock. It is usually dark green, reddish brown or green in color. It is used for building houses, statues and floor tiles. So, बच्चे आपकी सबसे hard rock का first type है granite. और granite आपकी बहुत hard rock होती है. Grey, dark grey, reddish brown और green ये आपके color होते हैं. और वो आपकी houses को, statues को, tiles को बनाने में help करती है. या फिर use की जाती है. Okay, now we have marbles. It is hard rock. It is usually found in white, grey or black color. It is used for making statues, floors and buildings. The Taj Mahal of Agra and Lotus Temple in Delhi are made of white marbles. So, बच्चे जो आपकी marble होती है, वो भी hard rock होती है और usually आपकी white, grey और dark black color होता है. और वो आपके statues, floors और buildings को बनाने में use होते हैं. और आपका Taj Mahal और Lotus Temple in Delhi आपके व्हाइट मार्बल से बनाए गए. ओके स्टूडेंट, हियर इज अ पिक्चर. लुक एट दिस पिक्चर. दीज आर द मार्बल्स. नाउ वी हैव सैंडस्टोन. सैंडस्टोन इज फॉर्म्ड फ्रॉम सैंड पार्टिकल्स. इट इज यूजुअली फाउंड इन रेड और ब्राउन कलर. इट इज सॉफ्टर देन ग्रेनाइट. इट इज यूज्ड फॉर मेकिंग बिल्डिंग एंड स्टैचूज. द रेड फोर्ट इन दिल्ली इज मेड ऑफ सैंडस्टोन. तो बच्चे आपके जो सैंडस्टोन होते हैं वो किससे बने होते हैं? सैंड पार्टिकल से. और वो यूजुअली रेड और ब्राउन कलर के होते हैं. आपका जो सैंड स्टोन है वो ग्रेनाइट से सॉफ्ट होता है और ये आपके बिल्डिंग और स्टैचूज बनाने में यूज होते हैं. और जो हमारा रेड फोर्ट है वो किसका बना है बच्चा? रेड सैंड स्टोन का. ओके, लुक एट दिस पिक्चर. दिस इज द पिक्चर ऑफ सैंड स्टोन. हियर वी हैव चेक एंड मेट. राइट टी फॉर ट्रू एंड एफ फॉर फॉल्स स्टेटमेंट. एज यू ऑलरेडी रीड अबाउट दीज थिंग्स सो यू कैन डू इट बाय योरसेल्फ. हियर इज एन एक्टिविटी. सर्कल द करेक्ट आंसर. सो इन दिस एक्टिविटी यू हैव टू सर्कल द करेक्ट आंसर. हियर इज rocks are found only in sea at many places. So the correct answer is at many places. Okay student, that's how you have to do this activity. Now we have soft rocks. Chalk is a soft rock. It is white in color. It is used for writing on the black. Everyone you know that what is chalk, because you can see it in your classroom. Jo aapki chalk hai bacha wo soft rock hoti hai aur kis liye use hoti hai? Writing karne ke liye. Okay, kis color ki hoti hai? White color ki hoti hai. Here is slate. Slate is a soft rock. It is black in color. It is used for making blackboards and roofs of houses. So, आपकी जो slate होती है वो बच्चा black color की होती है और roofs बनाने के लिए और blackboards बनाने के लिए use होती है. Here we have coal. Coal is a soft black rock. It is mainly used for cooking and for running steam engines. So, बच्चा जो आपका coal है वो black color की rock होती है, soft rock होती है. और कुकिंग और स्टीम इंजन को चलाने के लिए किसका यूज होता है बच्चा? कॉल का यूज होता है. लुक हियर, हियर इज सम पिक्चर्स. चॉक, स्लेट, कॉल. सो दीज आर द डिफरेंट टाइप ऑफ सॉफ्ट रॉक्स. ओके स्टूडेंट्स, हियर इज मिनरल्स. ओल्ड रॉक्स आर मेड अप ऑफ सब्सटेंसेस कॉल्ड मिनरल्स. मोस्ट रॉक्स आर मेड अप ऑफ टू और मोर मिनरल्स. मिनरल्स आर फाउंड इन डिफरेंट कलर्स, शेप्स एंड साइज. बच्चा आपके जो मिनरल्स होते हैं डिफरेंट होते हैं, डिफरेंट कलर्स के होते हैं. और मोस्ट ऑफ रॉक्स जो किससे बनी होती है? एक या एक से ज्यादा मिनरल से बनी होती है. ओके बच्चा, नाउ वी डिस्कस समथिंग अबाउट मिनरल्स. हियर इज डायमंड. डायमंड इज द हार्डेस्ट मिनरल. इट इज यूज इन मेकिंग ब्यूटिफुल ज्वेलरी. इट इज ऑल्सो यूज टू कट ग्लास. सो बच्चा आपका जो डायमंड है वो एक मिनरल है और हार्डेस्ट मिनरल है. और वो किस लिए यूज होता है? ज्वेलरी में और ग्लास, दैट मीन्स जो आपका शीशा जो होता है, मिरर जो होता है, उसको कट करने के लिए. ओके स्टूडेंट, हियर इज टैल्क.
Talc is the softest mineral. It is white in color. It is used to make talcum powder. So, बच्चा जो आपका talcum powder है, वो किससे बनता है? Mineral से बनता है. Okay, do you know? Silica is a shiny mineral. It is used to make glasses and mirrors. So, silica जो है बच्चा वो एक shiny mineral है और वो किस लिए use होता है? Glasses और mirrors को बनाने के लिए. Okay, here is quartz. Quartz is used to make the dials of the watches. So, बच्चा quartz जो है किसलिए use होता है? Watches का dial बनाने के लिए. Here is some pictures. Look at the pictures. Talcum powder, watch, diamonds, pencils, quartz of China clay. China clay is soft mineral. It is used to make pottery. So, बच्चा जो China clay होता है वो soft mineral होता है और उससे हम क्या बनाते हैं? Pottery जो आपके pots and all इन सब चीजों को हम बनाते हैं किससे? China clay. Here is graphite. Graphite is soft gray mineral. The lead of pencil is made of graphite. So, जो आपकी pencil की जो lead होती है वो किससे बना होता है बच्चा? Graphite से बना होता है. Here is iron. Iron is used in buildings and making nails and other things. So, जो आपका iron है वो भी बच्चा एक mineral है, वो आपका buildings में और nails बनाने में use होता है. Okay student, here is gemstones. Gemstones are hard shining minerals of different colors. They are cut, polished and made into different sizes and shapes. They are used in making jewelry, ruby, sapphire, emerald and garnet. Emerald and garnet are some of gemstones. So, बच्चे आपके जो gemstones होते हैं वो hard shining minerals होते हैं और उसे हम different type की jewelry बनाते हैं, जैसे ruby है आपका, sapphire है, एमरल्ड है और गार्नेट है. ओके, दीज आर द जेमस्टोन्स. हियर इज वी हैव चिकन मीट. फिल इन द ब्लैंक्स विद करेक्ट वर्ड्स सो यू कैन डू इट बाय योरसेल्फ एज यू ऑलरेडी रीड अबाउट दीज थिंग्स. ओके स्टूडेंट्स, व्हाट वी लर्न इन दिस चैप्टर, नाउ वी विल डिस्कस इट इन अ नटशेल. हियर इज द मेजर पार्ट ऑफ अर्थ क्रस्ट इज मेड अप ऑफ रॉक्स. सो जो आपकी अर्थ क्रस्ट का मेजर दैट मीन्स बड़ा हिस्सा है वो किसका बना होता है बच्चे? रॉक्स का बना होता है. मार्बल इज यूजुअली फाउंड इन व्हाइट, ग्रे और ब्लैक कलर. सैंडस्टोन इज फॉर्म्ड फ्रॉम सैंड पार्टिकल. सैंडस्टोन किससे बना होता है बच्चा? सैंड पार्टिकल से. स्लेट इज यूज फॉर मेकिंग ब्लैक बोर्ड्स. कॉल इज मेनली यूज फॉर कुकिंग एंड रनिंग स्टीम इंजन. तो कॉल आपका जो है बच्चा वो किस लिए यूज होता है? कुकिंग और स्टीम इंजन को चलाने के लिए. टाल्क इज अ मिनरल यूज फॉर मेकिंग टैल्कम पाउडर. डायमंड इज द हार्डेस्ट मिनरल एंड यूज फॉर मेकिंग ब्यूटिफुल ज्वेलरी. जेमस्टोन्स आर हार्ड शाइनिंग मिनरल्स ऑफ डिफरेंट कलर्स. तो आपके जेमस्टोन्स क्या होते हैं? वो हार्ड शाइनिंग मिनरल्स होते हैं ऑफ डिफरेंट कलर्स. हियर इज सम कीवर्ड्स. मिनरल अ यूजफुल केमिकल फाउंड इनसाइड द अर्थ. मिनरल क्या होता है बच्चे? एक यूजफुल केमिकल होता है जो हमें कहाँ मिलता है? इनसाइड द अर्थ. जेमस्टोन अ प्रीशियस और सेमी प्रीशियस स्टोन दैट इज यूज्ड इन ज्वेलरी. तो जेमस्टोन क्या होते हैं बच्चा? प्रीशियस और सेमी प्रीशियस स्टोन होते हैं जो हम किसमें यूज करते हैं? ज्वेलरी में यूज करते हैं. थैंक यू स्टूडेंट्स, वी विल मीट अगेन इन द नेक्स्ट चैप्टर.